अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप सब बहुत अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, सलामत रखे, खैर और आफियत वाली ज़िंदगी दे। आप सब जहाँ भी हैं, कहीं भी हैं, अल्लाह ताला आप सबको हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आज मैं बना रही हूँ चिकन चीज़ी ब्रेड रोल। बहुत कमाल की रेसिपी है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ब्रेड के साइड सारे कटिंग करके इस तरह से इसको बेलन की हेल्प से इनको फ्लैट कर लिया है। तो सारे एजेस आप लोगों ने काट लेने हैं। ब्रेड बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए, नहीं तो आपकी रेसिपी सही नहीं बनेगी। तो यहाँ पर मैंने चीज़ लिया है, ये ऑप्शन है, आप लोग चाहें तो चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर श्रेडेड चिकन लिया है मैंने, 1.5 पाव चिकन है। यहाँ पर मैंने क्रम्स बनाए हैं, बिल्कुल फ्रेश हैं ये भी, जो मैंने ब्रेड की साइडें कटिंग की थी उसके। तो यहाँ पर सारे मसालों की क्वांटिटी बताती है। अंडे मैंने 3 अदद लिए हैं। तो चलें, सबसे पहले यहाँ पर कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लेना है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, 3 से 4 खाने के चम्मच आप लोगों ने ऑयल डाल लेना है। और यहाँ पर श्रेडेड चिकन को डाल लेना है। बॉईल किया हुआ मैंने इसको फ्रीज़र से निकाला है, मैंने पहले ही बॉईल करके इसे रख लिया था। आप लोग साथ साथ ही फ्रेश बॉईल करके तो इसको श्रेड कर सकते हैं। तो ये 1.5 पाव है क्वांटिटी में, तो इसको मैंने ऑयल के अंदर डाल लिया है। अब मसाले, 1 खाने के चम्मच कुटी लाल मिर्च, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और 1 खाने के चम्मच कुटी हुई काली मिर्च है। फ्रेश काली मिर्च लीजिएगा, फ्लेवर बहुत मज़ेदार होगा। बस स्पाइसेस में और मैंने यहाँ पर कुछ भी ऐड नहीं करना है। इनको अच्छी तरह से हमने चिकन में मिक्स कर लेना है। 1 मिनट तक अच्छी तरह से इसको मसाले में भून लेना है। अब यहाँ पर चीज़ है, ये ऑप्शन है, डालेंगे तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। मैंने यहाँ पर मोज़रेला और चेडर चीज़ दोनों ले लिया है। तो दोनों चीज़ों को मैंने यहाँ पर इस तरह से डाल लिया है। अब यहाँ पर 3 खाने के चम्मच चिली सॉस लिया है। ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आप लोगों ने इसको स्किप नहीं करना बिल्कुल भी। अब यहाँ पर चिली सॉस डालने के बाद आप लोगों ने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को इस पॉइंट पे आप लोगों ने बंद कर देना है। तो यहाँ पर हमारा बैटर जो है बिल्कुल रेडी है, मिक्सचर। तो अब यहाँ पर मैंने मेयोनीज़ लिया है 3 खाने के चम्मच। तो 3 खाने के चम्मच मेयोनीज़ मिक्स करने के बाद मुझे कम लग रहा था, तो मैंने मज़ीद 2 खाने के चम्मच और मेयोनीज़ ऐड कर दिया था। तो आप लोग 5 खाने के चम्मच मेयोनीज़ ले सकते हैं यहाँ पर। तो देखें, अभी मैंने यहाँ पर 3 खाने के चम्मच डाला और 2 खाने के चम्मच और डाल के तो इनको अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। अब ये यहाँ पर डन है। अब आप लोगों ने मिक्सचर को साइड पर कर देना है, जो हमने बना कर रखा है चिकन को। अब यहाँ पर आप लोगों ने इस तरह से पहले ही इसको फ्लैट करके रख लेना है ब्रेड को, ताकि बहुत जल्दी हमारे रोल बनकर तैयार हो जाएँ। अब आप लोगों ने चिकन की क्वांटिटी जितना भी डालना है ब्रेड के हिसाब से ही डालना है, बहुत ज़्यादा ओवर फिलिंग नहीं करनी, नहीं तो हमारे रोल अच्छे नहीं बनेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक साइड पे मैंने यहाँ पर चिकन की फिलिंग रख दी है। अब हाथों की हेल्प से, ब्रश की हेल्प से आप लोग इसके कॉर्नर पे पानी लगा लें, ताकि हमारे जो ये ब्रेड हैं अच्छी तरह से बंद हो जाएं, इसकी साइडें अच्छी तरह से बंद हो जाएं। बहुत इजी तरीके से यहाँ पर रोल बन जाएंगे, कोई मुश्किल नहीं होगी। देखें, बहुत आसानी के साथ यहाँ पर रोल बन चुके हैं। और अब जो ये खुले हुए हैं, इसको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब हमने इसको अंडे में डिप करना है तो उसके बाद ये बिल्कुल अच्छी तरह से चिपक जाएंगी आपस में, और ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद ये बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई होने के लिए तैयार हो जाएंगी। तो दोबारा मैं यहाँ पर आप लोगों को बनाकर दिखा रही हूँ। सेम उसी तरह से ही बनाऊंगी। चिकन की फिलिंग रखी है, पानी लगाया है कॉर्नर में, और इसको फोल्ड कर दूंगी, रोल की शेप बन जाएगी। उसके बाद हमने इसको अंडे में डिप करना है। तो देखें, बहुत आसानी से मैं आप लोगों को 2 रोल बनाकर दिखा चुकी हूँ। अब देखें, यहाँ पर मैंने अंडे में थोड़ा सा पानी डाल के इसको फेंट कर रखा है। अंडे में थोड़ा पानी डालकर आप लोग फेंटेंगे तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होगा, थोड़ा सा लिक्विड सा बनेगा, थोड़ा पतला सा। तो ये बहुत अच्छी इसकी कोटिंग होगी। तो देखें, यहाँ पर थोड़ा सा बिल्कुल पानी डालना है आप लोगों ने, और थोड़ा सा नमक डालना है अंडे में। मैंने और कोई स्पाइसेस ऐड नहीं किए थे यहाँ पर, इसलिए नहीं दिखाया आप लोगों को। अब यहाँ देखें, अच्छी तरह से अंडे की हमने यहाँ पर कोटिंग कर दी है। अब ब्रेड क्रम्स को भी आप लोगों ने बिल्कुल अच्छे तरीके से लगाना है, और इसके नीचे वाली साइड पे, ऊपर वाली साइड पे बिल्कुल अच्छी तरह से हमने क्रम्स लगाना है, ताकि जो चिकन की फिलिंग हमने की है वो बाहर ना आए फ्राई करते वक्त। तो बहुत कमाल की रेसिपी है, आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है और मुझे लाजमी बताना है। अब इस तरह से मैंने सारे यहाँ पर रोल्स बना लिए थे, थोड़ा टाइम लगा था, लेकिन एक बार ही मैंने बहुत सारी क्वांटिटी में रोल बनाकर तो इस तरह से फ्रीज़ कर दिया था। अब फ्रीज़र में रखने का तरीका ये है कि मैंने एक एक रोल को ज़िपर बैग में डाल के तो फ्रीज़ कर लिया था, और जब वो मुझे चाहिए होता है रोज़ाना इफ्तार में मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ। अभी मैं बाकी के आप लोगों को फ्राई करके दिखाती हूँ। अभी जितनी मुझे ज़रूरत है मैंने इतनी ही फ्राई करने हैं। आप लोग अपनी फैमिली के हिसाब से जितना चाहें फ्राई कर सकते हैं, बाकी फ्रीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे मैंने यहाँ पर इसको फ्राई किया है। बिल्कुल हाई फ्लेम में आप लोगों ने इसको फ्राई नहीं करना, क्योंकि जो हमने क्रम्स लगाया है वो बहुत जल्दी जल जाते हैं और अंदर से कुक नहीं होते, तो इस बात का ध्यान रखना है आप लोगों ने। और मीडियम फ्लेम में तकरीबन
5 से 6 मिनट तक लाजमी आप लोगों ने फ्राई करना है, चाहे तो 10 मिनट भी कर लीजिएगा तो ये अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे। तो फ्लेम को आप लोगों ने लाजमी ध्यान रखना है। अब देखें अच्छी तरह से यहाँ पर गोल्डन कलर आ गया है रोल में। तो देखें मैंने यहाँ पर निकाल लिए है, केचप के साथ सर्व किया है। बहुत ही ऊपर से क्रिस्पी हैं, अंदर से इनकी फीलिंग बहुत ही कमाल की है, बहुत मज़ेदार है। तो किस किस शहर से आप लोग मेरी रेसिपी वॉच करते हैं, आप लोग कमेंट्स में लाजमी बताया करें। चैनल पे नए आते हैं लाजमी सब्सक्राइब कर दिया करें, और मेरी वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अभी मैं आप लोगों को ये रोल काट कर भी दिखाऊंगी। बहुत सारा ख्याल रखिएगा। रमज़ान का महीना चल रहा है, खूब खूब इबादत करें, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। बहुत जल्द आऊँगी। अल्लाह हाफिज़।